दिख रहा है काउंटडाउन? तुम्हारे सुनना, मैं ना आज सुबह तेरे को याद कर रहा था। कौन? मैं सोचा कि केदारनाथ जाएंगे, फिर तू ना दोपहर को कॉल किया, मालूम? अब तो पक्का केदारनाथ जाएंगे। जाना है फिर। अब तो भगवान হ্যাঁ বলো। হ্যাঁ পরে পরে এখন না, খানা है किसी को? হ্যাঁ হ্যাঁ একটু পরে। क्या अभी तक को बोल खाना लगा। अभी इधर एक तो वो है, पॉज कर तो मैं वो दिख पता नहीं चल रहा। हाँ उसको एक बार